देखो भैया, ये है हमारा डाइकिन का एसी आउटडोर। एक प्रकार इंडोर की हो रही है अब सर्विस। और यहाँ से आगे हमारा आउटडोर लग चुका है। हमारा उस्ताद जी ने टाइट कर दिया, नट ही तोड़ दिया फिलियर का। अब फिलियर नट लेने गए, अब जाते हैं इंडोर लगाने। थैंक